तो लइए 11वां चैप्टर एक यात्रा यह भी جنو स्वाध्याय सॉल्यूशन तो पहला प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के एक-एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहला लेखक को ग्वालियर क्यों जाना पड़ा तो लेखक को एक डॉक्टर से मिलने के लिए ग्वालियर जाना पड़ा बीजू लेखक के न कहने पर भी ऑटो वाला उनका इंतजार क्यों करने लगा तो लेखक के न करने पर भी ऑटो वाला इनका इंतजार करने इंतजार करता रहा क्योंकि वह उन्हें होटल तक भी पहुंचाना चाहता था जो लड़की ने मोहन से हुए क्या कहा? तो लड़की ने हुए मोहन से कहा मुझे बचा लो जो तू तो मोहन लड़की से विवाह करने क्यों तैयार हो गया तो लड़की सुंदर और परिचित थी शादी न करे तो उसकी जिंदगी खतरे में पड़ने की संभावना थी इसलिए मोहन उससे विवाह करने के लिए तैयार हो गया थानेदार की क्या विशेषता थी तो थानेदार की यह विशेषता थी कि वह वह भी भी था उसकी कविताएं मानवीय से भरी होती मोहन ने ज्यादा पैसे लेने से क्यों इनकार किया मोहन ने ज्यादा पैसे लेने से इनकार किया क्योंकि लेखक दंपति से मिला प्रेम उसके लिए पैसों से बढ़कर था विद्यार्थी मित्रों हम प्रथम परीक्षा जो आ रही है बराबर अथवा तो कई परीक्षा

तो लेखक ने ऑटो वाले की जीद और आवाज में एक प्रकार का आकर्षण महसूस किया उससे प्रभावित होकर उन्होंने उस, उन्होंने उस उसके में बैठने की दी मोहन, मोहन का घर आगरा में था माँ बाप के गुजर जाने के बाद बड़े भाई ने उसकी परवरिश की थी बड़ा भाई वकील था और शादीशुदा था मोहन बीए पास करने के बाद नौकरी खोज रहा था लड़की किस बात के लिए तैयार नहीं थी क्यों लड़की के माँ बाप उसे एक अधेड़ के हाथ बेच रहे थे लड़की उस खुश के साथ जाने को तैयार नहीं थी क्योंकि इससे उसकी जिंदगी बर्बाद होने की संभावना थी लेखक मोहन को बहुत बड़ा क्यों बताते हैं तो बड़े बड़े लोग नारी हित की बातें करते हैं पर उन्हें व्यवहार में नहीं लाते उसके बदले इसके बदले मोहन ने एक लड़की को पत्नी बनाकर उसे दुर्दशाग्रस्त होने से बचा लिया इसी मानवता पूर्ण साहस के कारण लेखक उसे बहुत बड़ा बताते हैं विस्तार से उत्तर दीजिए लेखक यात्रा से क्यों डरते थे तो लेखक यात्रा प्रिय नहीं थे यात्रा पर निकलते समय वे सोचते कि रास्ते में न जाने कैसे कैसे लोग मिलेंगे नए शहर के लोगों का कैसा व्यवहार होगा सबसे अधिक परेशानी उन्हें ऑटो वालों के बारे में सोचकर होती थी नए शहर के ऑटो वाले मनमाना किराया मांगेगी लेखक यात्रा से डरते थे, थे। मोहन का चरित्र चित्रण कीजिए मोहन बी ए पास एक सुशिक्षित युवक है उसकी आकर्षक और अपनेपन से भरी वाणी परायों को भी अपना बना लेती है वह धन से अधिक आत्मीय संबंधों को महत्व देता है संकट में पड़ी एक लड़की को अपना कर वह अपने साहस और मानवता का परिचय देता है उसे अपनाने में वह अपने पारिवारिक रिश्ते की बलि देने में भी संकोच नहीं करता अपने इन ही गुणों के कारण मोहन लेखक की नजरों में बहुत ऊंचा उठ जाता है त्रिजु लेखक के साथ मोहन ने अपना पन कैसा बताया जताया तो मोहन ने शुरू से ही अपने प्रेम पूर्ण व्यवहार से लेखक का दिल जीत लिया था वह लेखक को बाबूजी और उनकी पत्नी को अम्मा कहता था स्टेशन पर विदा होते समय लेखक ने उसे 500 रुपये देने चाहे तो ले, मोहन ने लेने से इनकार कर दिया लेखक और उनकी पत्नी को पाकर उसे लगा जैसे उसे माँ बाप मिल गए हैं उस सुख के सामने उसे पारिश्रमिक के पैसे लेना तुच्छ लगा पारिश्रमिक के पैसे लेने में उसे एक तरह का परायापन महसूस हुआ लेखक को अपना फोन नंबर देकर उसने उनसे संपर्क बनाए रखने का आग्रह किया इस प्रकार लेखक के साथ मोहन ने अपनापन जताया चौथु निम्नलिखित विधान किसने किससे और क्यों कहा इससे विवाह करना कर भी होगा और मानवीय भी यह विधान मोहन ने थानेदार से कहा क्योंकि लड़की सुंदर और परिचित थी भाई हर क्षेत्र में कोई ना कोई मसिया दिखाई पड़ ही जाता है यह विधान लेखक ने मोहन से कहा है क्योंकि थानेदार ने लड़की की शादी कराने में मदद की थी मुझे इतना न कीजिए बाबूजी जी ये विधान मोहन ने बाबूजी से कहा है क्योंकि वे मोहन को आग्रह आटो वाले ने लेखक को नई जगह पर पहुंचा दिया क्योंकि डॉक्टर ने क्लिनिक की जगह बदल दी थी बात करते हुए मोहन रुक गया और चुप्पी सी छा गई क्योंकि कोई अवांछित घटना घटी थी लेखक को मोहन की बात कहानी कथा सुन रहे हो ऐसी लगी क्योंकि लेखक सोचने लगे कि कोई थानेदार ऐसा सह, व्यवहार कर सकता है मोहन ने ज्यादा पैसे लेने से इनकार कर दिया क्योंकि मोहन चाहता था कि उसे इतना पराया न समझा जाए चलो निम्नलिखित मुहावरों का वाक्य में प्रयोग कीजिए पाला पढ़ना संबंध जुड़ना मुझे पता नहीं था कि तुम जैसे लोगों से मेरा पाला पड़ेगा असमंजस में पड़ना उलझन में पड़ जाना निर्णय न कर पाना आप कहा इलाज कराएंगे ऐसा पूछने पर पिताजी असमंजस में पड़ गए दामन थाम लेना आश्रय लेना बड़े भाई का दामन थामकर वह शहर में रहने लगा में निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्द लिखे वांछित अवांछित परिचित अपरिचित समस्या समाधान मसीहा शैतान प्रीति नफरत સંતોષ અસંતોષ શોષણ પોષણ તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન અહીં પૂર્ણ થાય છે અને પીડીએફ તમારે જોતી હોય તો મેં એમ ક્યાંથી મળશે એપ્લિકેશનમાંથી તમને મળી જશે તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને ચોક્કસથી જાણ કરો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો અહીં સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત